देखो शिवा हमसे हाथ मिलाओगे तो हम तुम्हें वीजापुर ले जाएंगे आपके बारे में अपने बादशाह से बात करके आपको तल को का राजा बना देंगे डरिए <laughs> मत चले आइए आप तो हमारे भतीजे की तरह है हमारे लिए सवाल यह है कि आपको पता तो है ना हम क्या करने जा रहे हैं बिल्कुल हम इतिहास बनाने जा रहे हैं। इसके परिणाम में शायद हमें जेल भी जाना पड़ेगा एडवोकेट साहब को जेल से डर है क्या <laughs> राजपूत हूँ मैडम डर को पैरों की जूती के नीचे रखते हैं हम मुझे आपकी फिक्र है थैंक यू वेरी मच एडवोकेट साहब लेकिन फिक्र तो अब अंग्रेज करेंगे अपनी जान की फिकर नहीं फाकी करी ने दिवस रात जागी ने अब बेदेश भक्तों ए प्रथम बार मारी कल्पना करी हती विदेश धरती ऊपर बेसी ने देश की चिंता ने चर्चा करना रहा। अब बने राष्ट्रभक्तों मने तो बहु वाला था आई थिंक वन लोटस इज ओके नो देर शुड बी एट लोटस बट वाई एट क्योंकि अंग्रेजों ने सारा हिंदुस्तान आठ प्रदेशों में बांटा हुआ है इसीलिए यहां आठ कमल होने चाहिए बनने विचार में पड़ी गया कि के, कितना कमल हुआ चाहिए आमें 1857 का स्वतंत्र संग्राम की मुख्य निशानी मां पण कमलज हतु ने यस यू आर राइट तो फिर कमल के नीचे जय हिंद ऐसे लिखें नहीं लिखो वंदे मातरम ओके okay. वेल well, सारे सनातन हिंदुओं की आस्था सूर्य से जुड़ी है तो क्यों ना यहाँ लेफ्ट में सूर्य देव को रखा जाए तो फिर साथ में चंद्र को भी रख दो <laughs> सदुबा आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड कमाल है <laughs> सदुभा अरे मैडम मेरा ये नाम आपको किसने बताया पंडित जी ने hmm. क्या ये नाम सही नहीं राजकोट नी आल्फ्रेड स्कूल में भर्ती वक्ते आ देशभक्त एडवोकेट ना सहायिक मित्र मोहनदास गांधी ये तुमने आ नाम आप लो सदुभां so am I right about your pet name सदुभां नाम में क्या रखा है मैडम आने वाली पीढ़ियों को कहा हमारा नाम याद रहेगा कौन याद करेगा कि एक धनी परिवार की पारसी लड़की ने अपना घरबार छोड़कर अपने रेशमी वस्त्रों पर इसे पहली बार बनाया था लोग शायद भूल जाएंगे लेकिन भारत माता को तो हम याद रहेंगे हाँ आने मने पन याद रह शे। हूँ पन के भी भूली शकू। मारा आ પહેલા સ્વરૂપ ને સલામી આપનાર અ વીરપુરુષ હતો મર્દાमर्द ક્ષત્રિય સરદારસિંહ રાણા અને આ હતી પારસીની દેશભક્ત દીકરી મેડમ ભિખાઈજી રુસ્તમજી કામા લો હો ગયા તૈયાર ગુડ વંદે માતરમ વંદે માતરમ The flag of independent India is born. It has been made sacred by young blood of Indians who sacrificed their lives in its honour. In the name of this flag, I appeal to lovers of freedom all over the world to support this struggle. Banded, Matram, Ararat, Mataki, Jai.

આ પેલા પણ સિસ્ટર નિવેદિતાએ એક ધ્વજ બનાવેલો પણ ક્રાંતિ વિરોધો તો મારો બર્થડે આને જ ગણે છે આઝાદ હિન્દુસ્તાનનો રાષ્ટ્રધ્વજ કેવો હશે તેની રજવાડ જ્યારે જર્મનીમાં થઈ ત્યારે ત્યાં બેઠેલા ભારતીયોની આંખો ભીની થઈ હતી અને હું પણ જી હા હું એ જ છું તમારો તિરંગો તમારી આન બાન શાન તમારું સન્માન અને સ્વાભિમાન તમારી તલવાર પણ અને તમારું મ્યાન પણ તમારું હોવાપણું તમારું આત્મગૌરવ તમારું અભિમાન અને તમારી જાન પણ આ આજે તમે જે ધ્વજ વંદન કરો છો એ તિરંગો તો 1947 થી અમલમાં આવ્યો પરંતુ એ પહેલાની મારી યાત્રા બહુ લાંબી છે કેટલી શહાદતો કેટલી ચળવળો કેટલા હત્યાકાંડો અને કેટ કેટલી અગ્નિ પરીક્ષાઓ મે જોઈ છે અનુભવી છે આઝાદીનો અમૃત મહોત્સવ ઉજવાતો હોય ત્યારે હું ગગનમાં ગૌરવભેર ભેર લહેરાઉ છું દેશની અફાટ પ્રગતિ જોઈને હરખાઉ છું સંસદ ભવનને મંદિર સમજનારા લોકોથી ઉભરાઉ છું યાદ રાખજો સજ્જનો હું તિરંગો છું તમે કોઈ નહોતા ત્યારે પણ હું હતો કોઈ ક્રાંતિકારીની આંખોમાં કોઈ રાષ્ટ્રભક્ત કવિના હોઠો પર કોઈની હથકડીઓમાં કોઈની ફાંસીમાં કોઈની બંદૂકમાં તો કોઈના ચરખામાં મારો એક એક તાર રંગથી નહીં રક્તથી વણાયો છે હું એકમાત્ર સાક્ષી છું आजादी अमर कथा अने मारा पहला पांच तार वनाया आता अठार सौ सत्तावन संग्राम वक्ते रामचंद्र पांडुरंग यावलकर नाम याद छे कोई ने अबे गूगल ना करवा बेस्ता विस्मृति ना वारसदारो रामचंद्र यावलकर ये जापड़ा महान योद्धा तात्या टोपे गेरीला युद्धना गर्विला सेनापती ताती थई तलवार टोपे थी टोपी डरे हइये हाहाकार तब तो दनियल तातीयो मरा पहला पांच तार याद करू એટલે મને સાંભરી આવે 1857 ની આખી બ્લુપ્રિન્ટ બનાવનાર સેનાપતિ અઝીમુલ્લા ખાન નાના સાહેબ પેશવા લૌભક્ત બ્રાહ્મણ સૈનિક મંગલ પાંડે અને अने दुर्गानो अंश ने जन्मेली छबीली मनु भाई मनी करने का इतले जासी नी रानी लक्ष्मी बाग महारानी आप ग्वालियर के रास्ते निकल जाइए आप जिंदा रहेगी तो ही जासी जिंदा रहेगी लेकिन झलकारी महारानी आपको मेरी कसम मेरे बच्चे की कसम हम जाइए યા ના જેવી લક્ષ્મીબાઈ તલવારે કઈક અંગ્રેજોને ચીભડાની જેમ ચીરા દુલ્હા જુએ કરીને ઓરછા પ્રવેશ દ્વાર ખોલી નાખ્યો ગોસાખાન ઝલકારીબાઈ અને તેનો પતિ શહીદ થયા ફાગણનો ખાખરો એમ રાણી પણ રુવાડે રુવાડે બેત્રાય ને આખી જાસી સળગી ઊઠી 15000 થી વધુ લાશો પડી ઘર નગર અને પુસ્તકાલયો પહોંચી રાણીના હાથમાં પગમાં અને આંખમાં ગોળી લાગી ચૂકી હતી રણચંડીનું રૌદ્ર સ્વરૂપ જોઈ સૈનિકો દૂર ભાગ્યા અને રાણી લક્ષ્મીબાઈ તેના અંતિમ સાથી રામારાવ સાથે एक गंगादास ने झोपड़ी में छेल्ला श्वास लेती होती प्यारे मैं तेनो अंतिम वार्तालाप सांभळलो आप बहुत ही बुरी तरह से घायल हो गई महारानी जी हार हार मराओ मैं घायल हूं मेरा हौसला अभी भी बुलंद है तुम मेरे बेटे दामोदर को लेके फौरन निकल पड़ो ये आखिरी चिराग है आपको भी यहाँ से जिंदा निकालेंगे रानी साहिबा। आप चिंता मत कीजिए अरे गंगादास, अब तो मेरा दुनिया से निकलने का वक्त आ गया है शुभ शुभ बोलिए महारानी जी आप दुनिया से निकल सकती हैं। लेकिन आपका पराक्रम और शौर्य भारतवासियों के दिल से कभी नहीं निकलेगा महारानी गंगा दास महारानी? मुझे एक आखरी चीज दोगे क्या महारानी जल्दी बताइए आपको क्या चाहिए इस गरीब से? अग्निदा महारानी मुझे अग्निदा दे दो गंगादास। मैं नहीं चाहती कि मेरे मृत शरीर को भी कोई अंग्रेज छू पाए लेकिन महारानी आप आ... मुझे गंगाजल दो गंगादास और और तुम्हारी ये ये चोपड़ी को ही जला दो महारानी ये मेरा हक नहीं है मेरे भाई मेरी अंतिम प्रार्थना है चोपड़ी जला दो और मुझे विदा दो ઝું પડે લખમી તારી તારીલા બળવા છતાય બળી નહીં ઓલા ફિરંગી कायम कणसती लायलपुर पंजाब पासे ना नाना एवा बंगा गाम मा माता विद्यावती कौर नी कूखे जन्मे भगत सिंह किशन सिंह संधू तो भगत सिंह नो पड़छायो थई ने जे जीव्या तेवी महाराष्ट्रीयन नारी पार्वती बाई नो पुत्र हतो शिवराम हरि राजगुरु અને ભગતસિંહનો જીગરી ભાઈબંધ એટલે રલ્લી દેવીનો પુત્ર સુખદેવ રામલાલ થાપર આત્રણે ક્રાંતિવીરો મિત્ર બન્યા ના ના આઝાદીનું બિલીપત્ર બન્યા મે ભગતસિંહ मैं भगत सिंह हंसता हुआ फांसी पर चढ़ जाऊंगा मैं मरकर भी जी जाऊंगा मैं आजादी ले आऊंगा ये फिरंगी बहरे हैं ये डरते नहीं हैं नारों से चरखों से भूखे पेटों से शांति के विचारों से क्या बात और भाई सुखदेव तू बता जरा क्या ये अंग्रेज किस से डरते हैं अंग्रेज हा? ये डरते हैं रक्त निकलती तेजीली तलवारों से ये डरते हैं रक्त निकलती तेज हीली तलवारों से रूह है थरथरती है उनकी गोली की बौछारों बौछारों से, बोचारों से आगा। आगा। क्या बात लाला की पगड़ी अंग्रेजों के ख्वाबों में आती है झांसी की ललकार अभी भी आधी रात जगाती है आज ओए ओए फिर से, फिर से। लाला की पगड़ी अंग्रेजों के ख्वाबों में आती है छांसी की ललकार अभी भी आधी रात जगाती। आए, आए, है, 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 है। और अंग्रेजों के ख्वाबों में क्या क्या आता है भाई राजगुरु है? मंगल की न इनको नींद में सोने देती है सच्ची सही बात मंगल की मुँह न इनको नींद में सोने देती है शेखर की परछाई भी अंग्रेजों को डस लेती है आया आया। शेखर आया, आया, शेकर शेकर आया।, आया। <laughs> मैं मरकर क्रांति की ज्वाला हर घर घर प्रगटाऊंगा मरकर भी जी जाऊंगा मैं आजादी ले आऊंगा हाय हाय क्या बात कल एक अंग्रेज मुझसे पूछ रहा था क्या कि तुम तीनों को फांसी से डर नहीं लगता फांसी <laughs> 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 <hansi> से डर कैसा फांसी से डर कैसा फांसी से डर कैसा डर है छुपे हुए गद्दारों से माँ का दामन जिसने बेचा उन मक्कारों से मैंने बचपन से पगड़ी को कफन का जैसे पहना है आजादी का इन इनकला भी सहरा है भारत माता खून से लथपथ जंजीरों में झकड़ी है तेरे चरणों में एक क्या कुर्बान लाखों पगड़ी है हमने एक बसंती चोला तेरे नाम का पहना है फांसी की रस्सी तो क्रांति के वीरों का गहना है वतन के लिए निकल पड़े हैं वतन के लिए आएंगे हम मर कर भी जी जाएंगे हम आज़ादी ले आएंगे हम आज़ादी ले आएंगे इनकलाब जिंदाबाद इनकलाब जिंदाबाद